हाय गाइस, करते हैं टाटा टियागो की सर्विस। 36,014 किलोमीटर चली हुई है। इसकी करते हैं नॉर्मल सर्विस गाइस। इसकी करते हैं नॉर्मल सर्विस करते हैं गाइस टाटा टियागो। ये इंजन और ये फिल्टर खोलते हैं, ये ऑयल फिल्टर है, ये कूलेंट प्लग भी खोलते हैं गाइस। खोलते हैं इसके प्लग, ये इग्निशन कोयल है। टोटल बॉडी भी साफ करेंगे। गंदी है, चौक है, ऑयल फ्लैश करके निकाला है। प्लग चेंज करेंगे, प्लग खराब है। नए प्लग इसमें इंस्टॉल करते हुए एयर फिल्टर डालते हुए इसमें बॉडी क्लीन होकर लग चुकी है। अब इससे करते हैं रीसेट स्कैन गाइस। और नई वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। दिल से धन्यवाद सभी भाइयों को। जय हिंद, जय भारत।